Denver, Colorado, I-70 east and west shut down. I-70 Colorado shut down due to heavy snowstorm. जीप जो है स्लिपें मार रही है. I-80 is closed from Grand Island in Nebraska to the Wyoming line. Actually, all roads head west from Grand Island are closed to the Wyoming line. Westfield हाईवे से जो है फुटेज I-70 heavy snowstorm blizzard condition ट्रक क्रैश. ट्रक जो है ये वेस्टफील्ड हाईवे से फुटेज हैं आपको इस वीडियो में दिखा रहे हैं. I-70 डेनवर कोलोराडो हैवी एक्सीडेंट. I-70 footage. Oh my god. Truck crash. Look at this. No. Look at this. I-70 कोलोराडो से जो है आपको इस वीडियो में फुटेज दिखा रहे हैं. आप देख सकते हैं ट्रक जो है ये देखें किस कदर क्रैश हो गए हैं. और ये जो है स्नोस्टॉर्म की वजह है. ओह माय गॉड. ओह नो. ट्रकर्स स्टे प्लीज़ आराम से ड्राइविंग करें ताकि आप जो है हादसा से बच सकें. जैसे हादसा जो है बहुत ज़्यादा जानलेवा होते हैं और इन हाईवे पे जो है स्नोस्टॉर्म कंडीशन है और ये हादसे की वजह जो है स्नो है. कोलोराडो में जो है स्नोस्टॉर्म हो रहा है तो इस वजह से जो है इन हाईवे पे सफ़र करना लाजमी है. तो बहुत एहतियात से करें ताकि आप अपनी जान की हिफाजत जो है वो खुद करें. ट्रकर्स जो है वो इस वीडियो को लाइक लाजमी करें और आपको अपडेट कर रहे हैं I-70 कोलोराडो से. जी फुटेज आपको इस वीडियो में दिखा रहे हैं ताकि आप तक जो है अपडेट पहुँचे. थैंक यू. वाच द वीडियो.